देखिए, पहले तो हम समझ लें कि इन्फ्लुएंजा है क्या। जी। बेसिकली ना, इन्फ्लुएंजा एक वायरस है और उस वायरस की वजह से फिर फ्लू के जो है सिम्टम्स हमारे राइट। हमें हो जाते हैं, जिसमें हम बॉडी एक है, बुखार है। क्योंकि शुरू जैसे ही इन्फेक्ट ये वायरस हमारे जिस्म में दाखिल होता है तो हम शुरू के 1 से 3 दिन तक जो है वो बुखार भी होता है, बॉडी एक होता है और हमारे जिस्म में जो है बहुत ज़्यादा जो है कमज़ोरी महसूस होती है। जी। फिर 5वें से 6ठे दिन तक फिर ये आहिस्ता आहिस्ता जो है इसका बुखार कम होना शुरू हो जाता है और ये जो है इसका अपने नॉर्मल की तरफ जाना शुरू हो जाता है। इन्फ्लुएंजा की 4 इकसाम होती हैं जो अभी जी। तक पाई गई हैं। उसमें इन्फ्लुएंजा ए, बी, सी और डी। जो उमर जो ह्यूमन बींग्स में है वो ए और बी ज़्यादा होता है, जबकि सी और डी जो है वो ज़्यादातर कैटल्स में या जानवरों में जो पाया जाता है। सही सही। लेकिन हम बात करेंगे बेसिकली ए और बी की। जी। क्योंकि ए जो इन्फ्लुएंजा है उसी की जो सिम्टम्स हैं और जो साइंस हैं वो यही है कि रनिंग नोज हो जाती है, छींकें आना शुरू हो जाती हैं। आप सही सुबह उठते हैं तो सही। आप समझते हैं कि मैं पता नहीं मेरे क्या हो गया, आप छींके जाते हैं। जी।